Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, students. Hope you are fine and enjoying the weather. Aaj hum padhne wale hain types of research. Ke kitni types hain basic, kitni types ki educational research mein kitni types hain aur how you can use it and iske basic features aur iske basic types and limitations aaj hum discuss karenge. Types of research के हवाले से आज की वीडियो हमारी most important है कि सबसे पहले research conduct करने से पहले आपको idea होना चाहिए कि how many types of research are available और कितनी categories हैं. इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम discuss करने वाले हैं. kindly subscribe our channel और हम इन चीज़ों को आज discuss करेंगे. तो सबसे पहले आपके पास है basic research. basic research, this is also called pure research or fundamental research. Its aims is to discover the basic truth and thus to establish the principle. Basic research is primarily concerned with the formulation of a theory or a contribution to the existing body of knowledge. Its major aims is to obtain and use the empirical data to formulate, expand or evaluate things. तो जैसे यहाँ पर आपको स्लाइड में अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई कि आपके पास जो बेसिक रिसर्च है उसे प्योर रिसर्च या फंडामेंटल रिसर्च का भी नाम दिया जाता है. और यहाँ पर आपके पास ऑब्जेक्टिव एम ये होता है कि आपने जो बेसिक ट्रूथ है उसे एवेल्युएट करना है और बेसिक प्रिंसिपल्स आपने इस्टेब्लिश करने हैं और आपने यहाँ पर थीरीज और एग्जिस्टिंग नॉलेज या एग्जिस्टिंग बॉडी ऑफ नॉलेज को री एवेल्युएट या उसमें कुछ कंट्रीब्यूट करना आपका ऑब्जेक्टिव होता है. The major aim is to obtain and use the empirical data. जो आपके पास real life data sets या आप reality based research करेंगे आपके पास empirical data set use हो रहा और आप उनके जो results आएंगे उन्हें आप generalized या overall जो आपकी population है उस पर आप apply या generalize कर सकते हैं. पॉपुलेशन और सैंपल के बारे में हमने जो फर्स्ट लेक्चर था उसमें डिस्कस किया था. तो काइंडली आप ब्राउजर में जाएं और वहां पर जाके सैंपल और पॉपुलेशन के बारे में वीडियोस प्रीव्यू कर सकते हैं. और बेसिक रिसर्च में फर्दर है, बेसिक रिसर्च इट रिप्रेजेंट अ रिगोरियस एंड स्ट्रक्चर टाइप ऑफ एनालिसिस. इट्स एम्प्लॉय केयरफुली सैंपलिंग प्रोसीजर इन ऑर्डर टू एक्सपेंड द finding beyond the group or situation and thus develop theories by discovering proved generalization and principles. The results of this research are not directly applicable in the field situation or it has little concern for the application of the finding or social usefulness of the findings. तो बेसिक रिसर्च में आपके पास जो डाटा है वो एम्पिरिकल डाटा यूज होना है. मींस अ हाइपोथेटिकल पॉपुलेशन विल बी यूटिलाइज्ड. तो ये एक बेसिकली यू मे अंडरस्टैंड इट कि एक लेबोरेटरी में जो एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में जो रिसर्च हम कंडक्ट करते हैं ये उस पर रिलाई कर रही होती है और इसे आपको रियल लाइफ में एप्लीकेशन में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है. फील्ड एक्सपेरिमेंट में यू नो कि हर चीज आपके कंट्रोल में नहीं होती. So then you will not be able to apply it completely in your field. So laboratory research या आपके पास जो controlled research है वो यहाँ पर लाई करेगी और इसकी जो findings हैं वो जरूरी नहीं है कि वो social जो society है या community है उसके लिए फायदेमंद हो. तो ये controlled environment में controlled research होती है. और यहाँ पर जैसे हमारे पास COVID के अभी patients हैं या उन पर जो trial run हो रहा है vaccine का तो वो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में है. वहां पर आपको पूरी पॉपुलेशन पर वो अभी रिजल्ट अप्लाई करने में अभी वो इतने कॉन्फिडेंट नहीं है. तो वो बेसिक रिसर्च यानी जो लेबोरेटरी एनवायरनमेंट में या कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में जो रिसर्च कंडक्ट की जाती है उसे बोलते हैं बेसिक रिसर्च. और सेकेंड है हमारे पास अप्लाइड रिसर्च. सही, अप्लाइड रिसर्च में आपके पास है is a direct towards the immediate specific and particular problem. It is performed in relation to the actual problem and under the condition in which they are found in practice. So applied research mein aapke paas jo problem hai ya jo aapke paas koi masla chal raha hai usko dur karne ke liye aap jo research ya koi phenomena conduct karte hain that will be known as a applied research.
यहाँ पर उस का इमीडिएट एक्शन, इमीडिएट स्पेसिफिक एंड पर्टिकुलर प्रॉब्लम, किसी खास प्रॉब्लम के लिए आप वो रिसर्च कंडक्ट करते हैं कि हाउ यू कैन कंट्रोल दैट इन्वायरमेंट, तो उस प्रॉब्लम को आप किस तरह से हैंडल करेंगे। द गोल ऑफ अप्लाइड रिसर्च इन टर्म ऑफ एडिंग साइंटिफिक नॉलेज एक्योरिंग ओनली अ सेकेंडरी पोजिशन, इट प्लेस इम्पोर्टेंस ऑन अ प्रॉब्लम हेयर एंड नाउ, इट हैज मोस्ट ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द बेसिक रिसर्च, बट इट्स मेथडोलॉजी इज नॉट एज रिगोरियस एज दैट ऑफ बेसिक रिसर्च। इट्स फाइंडिंग आर टू बी इवेलुएटेड इन टर्म ऑफ लोकल एप्लीकेबिलिटी एंड नॉट इन टर्म ऑफ यूनिवर्सल वैलिडिटी। इट इज मेनली इंटेंडेड टू इम्प्रूव स्कूल प्रैक्टिस और टू ग्रेटर टीचर इफेक्टिवनेस। इन पर्टिकुलर मैनर मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम फेस्ड बाय द टीचर पॉलिसी प्लेनर्स एंड एडमिनिस्ट्रेटर्स आर सॉल्व थ्रू अप्लाइड रिसर्च। तो यहाँ पर क्या हमें चीज़ अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई है कि ये आपके पास बेसिक रिसर्च का ही एक लेआउट इसमें चलता है, बट यहाँ पर जो मेन डिफरेंस है वो मेथडोलॉजी का है कि हाउ यू विल कंडक्ट या हाउ यू विल गेट द डाटा। तो जो बेसिक लेआउट है वो बेसिक रिसर्च वाला ही है, बट यहाँ पर जो मेथडोलॉजी में थोड़ा डिफरेंस हो रहा है, मेथडोलॉजी बेसिक रिसर्च में आपके पास लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंट होते हैं, बट यहाँ पर आपके पास जो रियल लाइफ या प्रॉब्लम बेस्ड रिसर्च ये होगी, और इसकी फाइंडिंग्स जो हैं वो ज़्यादा वैलिड होंगी एज कम्पेयर टू अ बेसिक रिसर्च। और जो आपके पास स्कूल एजुकेशन में या टीचिंग प्रोफेशन में अगर हम गौर करें, तो आपके पास जितने भी ये एडमिनिस्ट्रेशन या प्लानिंग के शोबे हैं वो सबसे पहले अप्लाइड रिसर्च कंडक्ट करते हैं, तब वो कोई पॉलिसी या कोई नया करिकुलम या एक नया इंस्ट्रूमेंट मुतारफ करवाते हैं टीचिंग प्रोफेशन में। तो पॉलिसी मेकर्स ऑलवेज प्रेफर टू डू अप्लाइड रिसर्च। तो अप्लाइड रिसर्च इज हेल्पफुल फॉर मेकिंग पॉलिसीज एंड फॉर अ वैलिड एंड प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन इन एनी इंस्टीट्यूशन। एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी अगर उसके पास अप्लाइड रिसर्च, अप्लाइड डाटा, अप्लाइड रिजल्ट्स इंटरप्रिटेशन मौजूद है, देन ही विल बी एबल टू डू मोर प्रिसाइजली और परफॉर्म मोर प्रिसाइजली एज कम्पेयर टू व्हेन ही हैव नथिंग। तो सेकंड आपके पास है एक्शन, एक्शन रिसर्च, एक्शन बेस्ड रिसर्च। तो यहाँ पर आपके पास है एक्शन रिसर्च इम्फसाइजेस इन मोर ऑन एक्शन और प्रैक्टिकल वर्क देन ऑन थियरी। हेयर क्वेश्चन ऑफ डे टू डे लाइफ सिचुएशन आर टेकन अप विद द व्यू टू इम्प्रूव द पर्टिकुलर सिचुएशन, दस एक्शन रिसर्च इज सिमिलर टू अप्लाइड रिसर्च इन मैनी वेज। अप्लाइड रिसर्च इन्वॉल्व अ लार्ज नंबर ऑफ सैंपल एज कम्पेयर टू अ एक्शन रिसर्च। एक्शन रिसर्च इज कैरियड आउट बाई टीचर्स, प्रिंसिपल्स और हेड मास्टर्स ऑफ द एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, एडमिनिस्ट्रेटर्स एंड सुपरवाइजर्स। एक्शन रिसर्च इज रिस्ट्रिक्टेड टू क्लासरूम प्रैक्टिसेस। ऑलमोस्ट एवरी टीचर फेस अ नंबर ऑफ प्रॉब्लम इन द क्लासरूम सिचुएशन विच नीड्स इमीजिएट सोल्यूशन। फॉर एग्जाम्पल द प्रॉब्लम मे बी पोअर इंग्लिश स्पेलिंग ऑफ द स्टूडेंट्स, पोअर हैंड राइटिंग, द प्रॉब्लम ऑफ इनडिसिप्लिन एंड द प्रॉब्लम ऑफ स्लो लर्नर्स। इट इज अ टाइप ऑफ रिसर्च इन विच द फील्ड ऑफ एजुकेशन which is undertaken by educational practitioners to understand or resolve the problem of the local school or community. So action research जो है ये further next step है applied research का। यहाँ पर आपके ये समझ ले कि ये next step है। यहाँ पर आपके पास जो sample size है, जो जो sample है वो small होता है as compared to applied research। यहाँ पर जो अगर हम टीचिंग प्रोफेशन में बात कर रहे हैं तो हमारा जो यहाँ पर पॉपुलेशन हो रही है वो क्लासरूम इन्वायरमेंट हो रहा है, उस इन्वायरमेंट में जो मसाइल या जो प्रॉब्लम्स या उस इंस्टीट्यूशन में स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशंस में जो मसले आ रहे हैं उन्हें एक्शन बेस्ड यानी कि जस्ट थ्रेटिकली नहीं, बाय यूजिंग सम एक्शंस आप यू हैव टू इम्प्रूव दैट इन्वायरमेंट बाय यूजिंग सम स्पेसिफिक एक्शंस। तो यहाँ पर एक्शन रिसर्च में एक्शन होना है, अप्लाइड रिसर्च में जस्ट हैज अ थ्रेटिकल बैकग्राउंड टू रिजॉल्व एनी प्रॉब्लम, बट हेयर वी हैव टू इम्पोज सम एक्शंस टू रिजॉल्व आर
solve that problem and understand the community behavior about problem and issue some significant authorities and provide some valid instruments to improve the change and learning environment. तो यहाँ पर जो learning environments है वो action based action के जरिए उस कुछ हमने decisions लेने हैं उसके जरिए हमने learning environment को improve करना है but in the applied research you have some theories and you have to some oral point of view to improve आप ऐसे कर सकते हैं सही है वहाँ पर आपको action लेने की इजाजत नहीं है but in action research you have to impose some actions Hope you understand. If you feel any query, you may write in the chat box. Achha, features of action research. It is informal. It is of flexible type. It deals with some situational problem. Its goal is to bring about improvement in the situation. It does not aim to generalization of any types. Its outcome are not taken up in a formal way. The problem is very real as it taken out of some classroom situations it is self evaluated the use of action research is direct and immediate so ye aapke paas kuch benefits hain action research ke ye bahut yani ki aasani se specific population ke liye specific classroom ke liye immediately aap isko apply kar sakte hain aur us environment ko improve karne mein ye significantly helpful hai need of educational research why we do educational research aap kyun educational research kar rahe hain humne abhi teen types ki research padhi basic research applied research and action research ab hum overall go through karte hain ki why you need educational research education today is child centered all around development of the personality of the child is one of the important role of education educational research is needed to solve various problems related to measurement evaluation and development of personality of the child so aajkal hamare paas jo education hai that is the student centered in the child centered approach hai yahan par hamara objective hota hai ki student ki personality to student ki confidence level to improve karna or how you can improve their personality their mental ability their learning ability and listening writing to is इम्प्रूव करने के लिए विद द पैसेज ऑफ टाइम हमें हर एनवायरनमेंट हर प्रॉब्लम के लिए कोई ना कोई सोल्यूशन चाहिए तो उस हवाले से हमें एजुकेशनल रिसर्च की जरूरत पड़ती है द मीनिंग वी गिव टू एजुकेशन टुडे इज मोर वास्ट एंड कॉम्प्लेक्स इट इज क्लस्टर ऑफ डिफिकल्ट ट्रेड्स एंड एग्रीगेट्स ऑफ प्रोसेस बेस्ड ऑन स्पेसिफिक टेक्निक्स एंड एक्शंस विद इंडिविजुअल्स एंड ग्रुप्स दैट इज ऑर्गेनाइज्ड प्लान कंट्रोल्ड एंड एवलुएटेड in other to solve the complexity of relationship and process are considerable research is in education is needed to agar aap cheezon ko behtar aur acche andaaz mein samajhna cha rahe hain jaanchna cha rahe hain then you need a research aur aapko us process to acche complexity jo aapko aa rahi hai use behtar aur acche andaaz mein discuss karne ke liye samajhne ke liye aapko action रिसर्च या अप्लाइड हो बेसिक हो रिसर्च की जरूरत पड़ती है फॉर अ कंसीडरेबल इम्प्रूवमेंट इन एजुकेशन सही एजुकेशन के एनवायरनमेंट में आपको इन चीजों की जरूरत पड़ती है अच्छा एजुकेशन इन बोथ साइंस एंड आर्ट्स एज साइंस इट इज बेस्ड ऑन थियरीज लॉज एंड प्रिंसिपल्स एंड एज Arts it is an activity and an application which requires skills and training in order to make an effective application of the law and principles and to improve training in skills and techniques educational research is needed educational research is of much significant to improve the art of teaching to make the student learner effectively chahe wo साइंस का सब्जेक्ट हो या आर्ट्स का सब्जेक्ट हो एजुकेशनल रिसर्च का ऑब्जेक्टिव हमेशा से यही रहा है कि हाउ यू कैन इम्प्रूव द टीचिंग एनवायरनमेंट टीचिंग लर्निंग हो लिसनिंग हो टीचिंग हो जो एनवायरनमेंट है हाउ यू कैन इम्प्रूव इट बाय यूजिंग सिग्निफिकेंट अवेलेबल टूल्स तो यहाँ पर आपके पास चाहे वो साइंस हो थीरीज हो लॉज हो रूल्स हो एक्शन हो इन सब को बेहतर बनाना है बाई यूजिंग द एजुकेशनल रिसर्च
ताकि जो टीचिंग मेथडोलॉजी है उसे भी विद द पैसेज ऑफ टाइम, जैसे हर चीज इंप्रूव हो रही है, एंड्रॉयड फोन्स इंप्रूव हो रहे हैं, हमारी कम्युनिटी, हमारी लाइफ फास्ट से फास्ट हो रही है, ज़्यादा स्मार्ट हो रही है, तो इसी तरह हमें एजुकेशनल इन्वायरमेंट में भी ज़्यादा प्रिसाइज और अच्छे टूल्स और मेथड्स की ज़रूरत है, जिसके ज़रिए आप जो टीचिंग प्रोफेशन है, लर्निंग इन्वायरमेंट है, उसे मोहो ज़्यादा अच्छा बना सकें. The advancement that is material would has made has given rise to problem of terrorism threats and clashes to the modern world. Education is a process of socialize which can meet the challenges of increased contradiction and belligerency. Our continuous research is needed to solve this complex social problem. और जैसे हमारे यहाँ अभी टेररिज्म थ्रेट्स और क्लैशेस और सोशल इनजस्टिस और इस तरह का एनवायरनमेंट हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा आम हो रहा है, सोशल कम्युनिटी में, तो इसका वाहिद हल यही है कि हम हर कम्युनिटी, हर सोसाइटी या उस वहाँ पर मौजूद जो आवाम है उन्हें तालीम की तरफ लाएँ, और अच्छी तालीम और बेहतर तालीम प्रोवाइड करने के लिए हमें एजुकेशनल रिसर्च की ज़रूरत पड़ती है. Educational research affects personality of the researcher. It teach him how to solve problem, to realize truth. He is not liable to accept the findings of others unless he tests them. तो यहाँ पर जो research करने वाला है उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा helpful होती है कि how he or she may understand the problem और सच्चाई तक पहुँचने के लिए हमेशा उसे real life में भी ये बहुत ज़्यादा मदद फ्राहम करती है. इट इज़ नीडेड टू मेक एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंट एंड इफेक्टिव. इट हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग. एजुकेशनल रिसर्च इज नीडेड फॉर अ टीचर टू इम्प्रूव हिज टीचिंग, हिज मेथोडोलॉजी, हिज स्किल्स, हिज प्लानिंग एंड टू मेक हिम अप टू डेट इन इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज. तो जैसे अभी हमने डिस्कस की हैं, कुछ बेनिफिट्स थे हमारे पास एजुकेशनल रिसर्च के, अब कुछ ड्रॉबैक्स विच विल बी डिस्कस्ड हियर. Complexity of subject matter. तो limitation में सबसे पहले complexity of subject matter. Educational research deals with individuals. Each individual is unique in a way of he grow in his mental, social and emotional behavior and in his total personality. The researcher in the field of education has to study the individuals in groups and the impact of behavior of group member on an individual. जैसे अब हर इंडिविजुअल उसकी थिंकिंग, लर्निंग, लिसनिंग एबिलिटी मुख्तलिफ होती है, तो एजुकेशनल रिसर्च में उन चीज़ों को थोड़ा निगलेक्ट कर लिया जाता है. वहाँ पर एज अ ग्रुप या एज अ पूरी क्लासरूम उन्हें डिस्कस किया जाता है, तो इस चीज़ को भी हैंडल करना ज़रूरी है कि हर इंडिविजुअल एंटिटी की जो ऑब्जर्वेशन है या पॉइंट ऑफ व्यू है उसे भी डिस्कस किया जाए, देन दैट विल बी मोर प्रिसाइज. डिफिकल्टी इन ऑब्जर्वेशन. Observation of human behavior is more subjective than the observation of physical or biological phenomena. The subjectivity on the part of the observer has a direct impact on the interpretation and findings on which he bases his conclusion. Har bande ka apna behavior hai, yahan par cheezon ko observe kiya jata hai. इसलिए ऑब्जर्वेशन के दौरान भी एजुकेशनल रिसर्च में डिफिकल्टी आ सकती है. फाइंडिंग्स और इंटरप्रिटेशन ऑफ द रिजल्ट्स माइट बी डिफरेंट इफ द ऑब्जर्वेशनल एटीट्यूड ऑफ रिसर्चर एंड लिसनर इज डिफरेंट. डिफिकल्टी इन रेप्लिकेशन. द फिजिस्ट कैन फाइंड ऑब्जेक्टिविटी एंड एक्यूरेटली रेजिस्टेंस of a virus in a laboratory. He can report his findings as an experiment can be easily replicated by the other. This is not easily possible in education. तो यहाँ पर आपके पास repetition of the instrument or a tool or a method is not possible because we have a limited resources and we have no possible function to replicate our research. Interaction of observers and subjects. The researcher in the field of education is also a human being. His presence as an observer in a situation may change the behavior of the subject. So that one is more worse as compared to previous ones. Difficulty in control. The rigid control of experimental condition is possible in the laboratory of physical and biological senses. It is not possible in the educational study. जैसे कि आपके पास लेबॉरेटरी में आप चीज़ों को
कंट्रोल कर सकते हैं, एनवायरनमेंट टेम्परेचर हर चीज़ कंट्रोल कर सकते हैं, बट इन एजुकेशनल रिसर्च यू हैव अ क्लासरूम, यू हैव अ स्टूडेंट्स विच हैव द वेरिएबिलिटी इन देयर एटीट्यूड एंड मेंटल एबिलिटी, एंड यू आर अनएबल टू कंट्रोल सच सिग्निफिकेंट फैक्टर इन एन एजुकेशनल रिसर्च एज कम्पेयर टू द बायोलॉजिकल साइंसेज. मेजरमेंट प्रॉब्लम, the tools used for measurement and data collection in educational research are much less valid and reliable than the tools of natural scientists. Yahan par aapke paas kyun hai ki most of jo educational research that will be relied on observational of a research, observational behavior, observational attitude of a researcher. So here we have no significant tools to measure into the data or to obtain the valid data set for a precise interpretation of our stated problem. So we face the problem of measurement problem. So and these are the major limitations. If you feel any query, you may write in the chat box, and I am hopeful you understand the basic research, applied research, action research, and limitations of educational research and benefits of educational research. So kindly subscribe our channel for latest and more updated video. Thank you so much. Bye.